काढ़ा बनाने के लिए हाई फ्लेम पे एक बर्तन रखिए, उसमें डालिए 3 ग्लास पानी। पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हमने यहाँ 5 गुड़, 2 इलायची, 4 लौंग, 1 दालचीनी और अदरक लिया है। जब पानी बॉईल होने लगे फ्लेम को मीडियम पे कर दें और डालें गुड़, कुटा इलायची, लौंग, दालचीनी और फ्लेम को मीडियम लो पे कर दें। अब हम डालेंगे 1 चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, कुटा हुआ अदरक, फ्लेम को लो पे कर दें और कवर करके 10 से 15 मिनट तक पकने दें। आपका काढ़ा तैयार है। रेडी टू सर्व।